नमस्कार दोस्तों, ਅੱਜ हो गई है 25 सितंबर दिन बुधवार। गल करिए अज दियां मुख्य खबरों की। पहली खबर निकल के आ रही है करनाटक के अयोग विधायक ते अज होगी सुनवाई। अयोग विधायक ने सूबे की 15 विधान सभा सीटां लई होण वाले उप चोणां 'च खड़े होण की मंजूरी देण लई चोटी की अदालत का दरवाजा खड़काया है। सुप्रीम कोर्ट मामले 'च अंतरिम राहत की मांग करने वाले अयोग विधायकों की पटीशन ते अज सुनवाई करेगा। अगली खबर निकल के आ रही है कैप्टन दा बादला नाल याराना मूड होया जंग जाहर। आम आदमी पार्टी ते सूबा प्रधान ते मैंबर पार्लीमेंट भगवंत मान ने मुख मंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह वालों श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की बेअदबी ते बाइबल कला कोटकपूरा गोलीकांड मामलिਆਂ 'ਚ तत्काली मुख मंत्री प्रकाश सिंह बादल ਨੂੰ स्पष्ट शब्दों 'ਚ क्लीन चिट दिते जाण ते सख्त इतराज़ जताया है। अगली खबर निकल के आ रही है कैप्टन अमरिंदर सिंह के बचाव 'ਚ उतरे जाखड़। पंजाब प्रदेश कांग्रेस के प्रधान सुनील जाखड़ एक अंग्रेजी अखबार 'ਚ कैप्टन अमरिंदर सिंह की इंटरव्यू ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ विरोधी पार्टियां ਵੱਲੋਂ खड़े किए विवाद ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ पंजाब प्रदेश कांग्रेस प्रधान सुनील जाखड़ उन्हां ਦੇ बचाव 'ਚ उतरे हैं। ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੈਰ ਰਸਮੀ ਗੱਲਬਾਤ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਅਜਿਹਾ ਕੋਈ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵਿਰੋਧੀ ਬੇਲੋੜਾ शोर शराबा कर रहे हैं। अगली खबर निकल के आ रही है भरा ने खुद ਨੂੰ गोली मार की खुदकुशी, बचाव करन आई भैन दे भी लगी गोली। कस्बा ਭਿੱਖੀਵਿੰਡ ਤੋਂ थोड़ी दूर ਪੈਂਦੇ ਪਿੰਡ ਬੂੜਚੰਦ ਵਿਖੇ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜੀਵਨ ਲੀਲਾ ਸਮਾਪਤ ਕਰ ਲੈਣ ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਬਚਾਉਂਦਿਆਂ ਚਾਚੇ ਦੀ ਧੀ ਵੀ ਗੋਲੀ ਲੱਗਣ ਨਾਲ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਣ ਦੀ ਘਟਨਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ। जानकारी अनुसार मृतक नौजवान निंदर सिंह पुत्र दयाल सिंह वासी बूड़चंद का रहने वाला है। मंगलवार शाम निंदर सिंह ने अपने घर च पए लाइसेंसी पिस्टल नाल अपने आप को गोली मार ली। अगली खबर निकल के आ रही है मोदी ने ट्रंप को दिता करारा जवाब, कश्मीर मसले ते किसी तीजे देश की जरूरत नहीं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कश्मीर मुद्दे ते अमरीकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को सख्त जवाब दिता है। पीएम मोदी ने आख्या कि दोवें देश गलबात नाल मसला हल कर सकते हैं, किसी तीजे देश की विचोलगी की जरूरत नहीं है। उन्होंने अतवाद के मुद्दे ते पाकिस्तान को साफ साफ जवाब दिता है। पाकिस्तान प्रायोजित अतवाद को लैके अमरीकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने अहम टिप्पणी करते हुए आख्या कि पीएम मोदी इस नाल नजिठणगे। अगली खबर निकल के आ रही है कैप्टन ने जिमनी चोणां लई मंत्रियों ते विधायकों की जिम्मेवारी की तय। पंजाब के मुख्य मंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने अज 4 विधान सभा हलकों दीआं जिमनी चोणां 'ਚ कांग्रेसी उम्मीदवारों ਲਈ जोरदार मुहिम विंडण का मुੱਢ ਬੰਨ੍ਹਦਿਆਂ हरेक हलके 'ਚ जिम्मेदारी तय करदिਆਂ 3 ਤੋਂ 4 कैबिनेट मंत्रियों ਵੱਲੋਂ निजी तौर पर चोण मुहिम की निगरानी करने का ऐलान किया। हरेक हलके 'ਚ 16 ਤੋਂ 18 विधायक तो इलावा पंजाब प्रदेश कांग्रेस कमेटी के 2 दर्जन सीनियर अहुदेदार जो पहला ही पार्टी की चढ़ती कला लई भी दिन रात काम कर रहे हैं भी मंत्रियों का साथ देणगे। अगली खबर निकल के आ रही है ट्रूडो चोणां जितण ते कनेडियन नूं देणगे ये वड्डे तोहफे। लिबरल आगू जस्टिन ट्रूडो ने ऐतवार नूं कनेडियन नाल वादा किया कि वह आम लोगों के खर्चे का बोझ होर घट करनगे। ब्रैम्पटन विखे चोण प्रचार दौरान ट्रूडो ने कहा कि लिबरल सरकार के मुड़ सत्ता 'ਚ आउण ते लोकां नूं अपनी पहली $15,000 की आमदन ते कोई टैक्स नहीं देना पवेगा ते इस दे नाल ही सैलफोन के बिलों 'ਚ भी 25% की कटौती की जाएगी। अगली खबर निकल के आ रही है खली की बायोपिक ते छिड़िया विवाद, पुजे हाई कोर्ट। द ग्रेट खली के नाल चर्चित रैसलर दलीप सिंह के जीवन से कुछ समा पहला वनीत के बांसल ने एक किताब लिखी सी। किताब लिखण तो पहला बांसल ਅਤੇ खली विचकार एक समझौता होया सी जिस तहत जेकर दोवां विचकार भविख 'ਚ कोई विवाद पैदा होंदा है तो जलंधर की कोर्ट 'ਚ पटीशन दाखिल की जाएगी। खली ਅਤੇ बांसल विचकार हुण खली की बायोपिक ते फोकस एंटरटेनमेंट वालों बनाई जा रही बॉलीवुड फिल्म की रॉयल्टी ਨੂੰ ਲੈ के विवाद पैदा हो गया है। किताब मैन हाउ कम खली लिखण वाले वनीत बांसल ने गिद्दड़बाहा की कोर्ट 'ਚ मुकदमा दर्ज करके खली ते बन रही बॉलीवुड फिल्म की कमाई का 30% हिस्सा उसनूं दिते जाण की मांग की है। अगली खबर निकल के आ रही है कैप्टन अमरिंदर सिंह ने ईरानी राजदूत नाल की मुलाकात। पंजाब के मुख्य मंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने अज भारत आए ईरान के राजदूत अली चगेनी नाल मुलाकात की। मुलाकात दौरान कैप्टन ने चगेनी सामने पंजाब ईरान चैंबर ऑफ कॉमर्स की स्थापना का प्रस्ताव पेश किया ताकि दुबले निवेश की समर्थ नूं होर वधाया जा सके।
ਇਸੇ ਦੌਰਾਨ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਸੰਭਾਲ, ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਤੇ ਖੇਤੀ ਵਸਤਾਂ ਦੇ ਅਹਿਮ ਖੇਤਰਾਂ 'ਚ ਖਾੜੀ ਮੁਲਕ ਪਾਸੋਂ ਤਕਨੀਕੀ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਵਾਉਣ ਦੀ ਮੰਗ ਵੀ ਕੀਤੀ। ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਨੂੰ ਬੀਬੀ ਜਗੀਰ ਕੌਰ ਦੀ ਚੇਤਾਵਨੀ। ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਵਿਵਾਦ 'ਚ ਹੁਣ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਬੀਬੀ ਜਗੀਰ ਕੌਰ ਨੇ ਵੀ ਦਸਤਕ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਬੀਬੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮਾਈ ਭਾਗੋ ਇੱਕ ਮਹਾਨ ਯੋਧਾ ਸੀ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਕਲਾਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਵੀ ਗਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਸਮਝਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਦੱਸਣਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਭਾਈ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਲੌਂਗੋਵਾਲ ਵੀ ਗਾਇਕ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਖਿਲਾਫ ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਦੋਸਤੋ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਪੰਜਾਬੀ ਖਬਰਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਰੋਜ਼ਾਨਾ